मुझे माफ कर दे बेटा। आपको माफी नहीं मांगनी चाहिए पिताजी, आपको तो विजय भव का आशीर्वाद देना चाहिए। हाँ। खुश रहो बेटा। तुम सच कह रहे थे, मुझे भी मन में कुछ खटक रहा था जब हमें जहर बेचने जाया करते थे। पर अब नहीं, कि तुम्हें जो भरोसा है कि जैविक खेती करने से इतनी अच्छी फसल मिल सकती है, वो भी इतनी अच्छी, तो मुझे भी तुम्हारे भरोसे पर पूरा यकीन है। वाह। और तू तो पढ़ लिख कर शहर से आया है और तू गांव के बारे में इतना कुछ सोचता है, हम सब तो इसी गांव के लोग हैं, तो फिर हम क्यों ये ना सोचें? राइट, सच। दुख तो सिर्फ इसी बात का है कि आखिर हमारे गांव में से सिर्फ और सिर्फ 2-3 लोग ही हमारे साथ हैं। कोई बात नहीं चाचा, एक दिन जब रिजल्ट मिलेगा ना, तब सबकी आंखें खुल जाएंगी। चलो करे हम सजीव खेती, धरती को रसकस, किसान को आबादी देती, चलो करे हम सजीव खेती। कुदरत देती हाथ फैलाकर, उसका जतन करें हम, उसके ताल पे ताल मिलाकर चलकर मनन करें हम। सजीव के ही साथ में चेतन धारा तो है बहती, चलो करे हम सजीव खेती, चलो करे हम जैविक खेती, धरती को रसकस, किसान को आबादी देती, चलो करे हम सजीव खेती। सुख का वो सिंचन करती है, जल्द समझ में आती, पर उपकार से हरी भरी है, जीवन मूल्य बुलाती, जीव और जीने दो मूल मंत्र भी उचरती, चलो करे हम सजीव खेती, चलो करे हम जैविक खेती, धरती को रसकस, किसान को आबादी देती, चलो करे हम सजीव खेती। सच्चा संबुद्ध राह एक ही, चिंतन करना सुनेरी, पछतावे का समय आएगा, जो भी करेगा देरी, बेनाम समझो शान शान में समय की अगम चेती, चलो करे हम सजीव खेती, चलो करे हम जैविक खेती, धरती को रसकस, किसान को आबादी देती, चलो करे हम सजीव खेती।
क्या आप लोगों को पता है